अगर किसी की हिचकी नहीं रुक रही, सारे काम करके देख लिए, तो हिचकी का फ्री टोटका आपके लिए हाजिर खिदमत है। अगर हिचकी से आराम ना आए तो आसान और फ्री टोटका हाजिर खिदमत है। कागज़ का लिफाफा या प्लास्टिक का शापर मुंह और नाक पर मुश्तरका चढ़ा दे, जैसे किसी का सांस बंद करते हैं। हाथों से मजबूत दबा कर रखें ताकि नाक और मुंह की सांस की हवा बाहर ना निकलने पाए। इसी शापर के अंदर ही सांस ले, 1 से 2 मिनट के अंदर अंदर हिचकी आपकी बंद हो जाएगी। आपसे गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए।